हेलो नाइन्थ क्लास स्टूडेंट्स, दिस इज माय सेकंड वीडियो रिवीजन वीडियो ऑफ आवर चैप्टर नंबर वन द हरप्पन सिविलाइजेशन एंड दिस इज अ पार्ट टू. स्टूडेंट्स, इन द प्रीवियस वीडियो आई वाज टेलिंग यू अबाउट द सोर्सेज ऑफ इन्फॉर्मेशन अबाउट द हरप्पन सिविलाइजेशन एंड आई डिस्कस द अर्बन प्लानिंग, द ड्रेनेज सिस्टम, ड्वेलिंग हाउसेज एंड द ग्रेट बाथ. नाउ कम टू द ग्रेट ग्रेनरी. एट हरप्पा एंड मोहनजोदारो we found the great granary. Great granary means it was used to store the surplus food grains. Surplus means after the consumption, whichever food grains were left with the people at that time, so they stored that extra food grains in the big storerooms, and that was called the great granary. And the great granary was built on a high platform to protect it from the floods. And they were built the near the rivers to transport the grains easily. अब देखो, इसको rivers के near built किया गया था, so that's why it will be easy for them to transport the grains from the one place to the another place. And it had two blocks with an SL between them. देखो, मैंने आपको बताया था और हमारी जो zoom है online classroom में भी, that there was a SL क्या होता, that is a path in between two chambers. ठीक है, टू चैम्बर्स के बिटवीन में टू आप जो एक पथ होता है, दैट इज कॉल्ड एसल. तो ये एसल था, देयर वाज अ टू ब्लॉक्स, ये टू ब्लॉक्स थे एंड ईच ब्लॉक हैड सिक्स हॉल्स. तो एक एक ब्लॉक में सिक्स हॉल्स थे. सिक्स हॉल्स वर दिस वन साइड एंड सिक्स हॉल्स वर दैट दिस वन साइड. एंड इन दिस वे, इन दीज ब्लॉक्स, इन दीज सिक्स हॉल्स द स्टोर दे स्टोर द फूड ग्रेन्स. नेक्स्ट इज असेंबली हॉल. Assembly hall was the last pillared hall. It was last pillared hall and it may be used as a prayer hall, as an assembly hall. So Harappan people may be use this hall as a prayer for their praying purposes, or maybe they assemble there for their meeting purposes. So we have found the assembly hall, that was a big pillared hall, because beta yahan par kaafi se pillars lage hue hain, so that way it is called a pillared hall. Next to this there is the dockyard. Dockyard means a place where ships loaded and unloaded the goods. A dockyard is discovered at Lothal in Gujarat. तो गुजरात के लोथल में बेटा हमें एक dockyard मिला है. This is LOTHAL. तो गुजरात के लोथल में हमें बेटा गुजरात के लोथल में हमें discovered हुआ है dockyard. It was connected by channels that led to Gulf of Cambay. अब Gulf of Cambay जो गुजरात का Gulf of Cambay है, उसके साथ connected है ये by through the channels. And it suggests navigation activities and trade links with other civilization. So navigation means through the sea, there was a transportation system was there, and they had the trading links with the other civilizations. So with the discovery of dockyard, it suggests that the Harappan civilizations had the trade links with the other civilizations. Okay, so these are the our mainly the sources of information. Then come to the next part of this chapter. I am going to tell you about the economic life of the people, of the Harappan people. Under the economic life, I will cover it. Economic life is divided into two parts: their occupations and the trade. The occupation means किस तरह के कामकाज क्या थे लोगों के, businesses क्या थे, professions क्या थे, किस तरह से उनकी livelihood थी. And trade means किस तरह का उनका business, व्यापार किस तरह का था, किस किन किसके साथ वो trade करते थे और किन चीजों में उनका trade था. फर्स्ट ऑफ ऑल देखो, ऑक्यूपेशन क्या था. एग्रीकल्चर वॉज अ मेन ऑक्यूपेशन. एंड देन क्रॉप्स ग्रोन वर क्रॉप्स, दैट इज द वीट, बार्ले, डेट्स, पीस, मेलोन, कॉटन एक्सेट्रा. एंड आफ्टर दिस डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स वॉज आल्सो देयर. तो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स भी था. एंड दे मेनली एनिमल्स डोमेस्टिकेटेड वर कैट, डॉग, शिप, गोट, एलिफेंट एंड बफेलो. दीज एनिमल्स वर डोमेस्टिकेटेड बाय देम. And there were porters, means after the agriculture, after the domestication of animals, there were the occupations of like porters, carpenters were there, weavers, blacksmiths, goldsmiths, ivory workers, sculptors and jewelers. So these type of workers were also during the time of the Harappan civilization. Next is a trade. They traded both within country and outside country. Okay, within country bhi dekho unka trade tha, and outside country also they traded. The seas of Mesopotamia have been found in the cities of Harappa and vice versa. अब देखो, अब हमें ये कैसे पता लगता है कि उनका आउटसाइड कंट्री के साथ भी ट्रेड था.
बिकॉज देखो, एक तो मैंने अभी आपको बताया अबाउट द डॉक यार्ड, जो हमें डॉक यार्ड डिस्कवर्ड हुआ है दैट इज अ प्रूफ। एंड सेकेंडली, जो हमें ना यहाँ की जो सील्स थी मेसोपोटामिया की, मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन की जो सील्स हैं वो हमें मिली हैं हरप्पन सिटीज में, एंड जो हरप्पन सिविलाइजेशन की जो सील्स हैं वो हमें मिली है मेसोपोटामिया सिटीज में। ठीक है, तो ये बात को प्रूव करता है दैट देयर वॉज अ ट्रेडिंग लिंक बिटवीन दीज टू सिविलाइजेशन। दे ट्रेडेड इन टिम्बर, कॉपर, बीड्स, गोल्ड, लेपिस लोजली, जेड एक्सेट्रा। तो टिम्बर, लकड़ी, कॉपर एक तरह का मेटल होता है, बीड्स वगैरह, गोल्ड, लेपिस लोजली बेटा आपका एक ब्लू ब्लू कलर का एक्चुअल में प्रीशियस ये एक स्टोन होता है, जेड ग्रीन कलर में होता है ये। तो इस तरह की चीज़ों में इनका ट्रेड था। एंड दे यूज वेयर्स एंड मेजर्स इन बिजनेस ट्रांजेक्शन। वेयर्स एंड मेजर्स क्या होते हैं, जो चीज़ों को हम तोलने के मापने के काम में आते हैं वेयर्स। ठीक है, आपको पता है मेजर्स लाइक हम कपड़ा वगैरह जो होता है हम उसको जो मेजरमेंट होता है वेट, हम जो चीज़ों को तोलते हैं, आपने देखा है शॉपकीपर्स कैसे जो सब हमारे यहाँ पर वेंडर्स आते हैं उनके पास वेयर्स होते हैं, तो उस टाइम पर भी वेयर्स एंड मेजर्स थे फॉर द बिजनेस ट्रांजेक्शन। बुलक कार्ट वर यूज फॉर द लैंड ट्रांसपोर्ट। तो बुलक कार्ट जो एक लाइक बैलगाड़ी जो होती है तो उसको यूज करते थे ये लोग फॉर द लैंड ट्रांसपोर्ट, एंड शिप्स वर यूज फॉर द वाटर ट्रांसपोर्टेशन। तो दिस इज द ऑक्यूपेशन एंड द ट्रेड। नेक्स्ट इज अबाउट द सोशल लाइफ ऑफ द पीपल। तो सोशल लाइफ इज ऑल्सो डिवाइडेड इन टू टू पार्ट्स, ड्रेस एंड ऑर्नामेंट्स एंड अम्यूजमेंट्स। देखो, ड्रेस एंड ऑर्नामेंट्स में क्या है, विच टाइप ऑफ ड्रेस एंड ज्वेलरी दे वोर। फर्स्ट ऑफ ऑल, पीपल वोर क्लोथ मेड ऑफ कॉटन एंड वूल। तो कॉटन एंड वूल टू टाइप की क्लोथ है यहाँ पर। मैन वोर गारमेंट सिमिलर टू मॉडर्न डे धोती, जो आजकल की धोती जो मॉडर्न जो आज काफी आपने देखा है लोग जो जेंट्स है वो वेयर करते हैं, तो उस टाइम पर भी जो मैन का जो मेन गारमेंट था दैट वॉज अ धोती। एंड वुमेन वोर शॉर्ट स्कर्ट्स एंड शॉल एज एन अपर गारमेंट, तो उनके अपर गारमेंट के लिए शॉल था। क्ले स्पिंडल्स, क्ले स्पिंडल्स में जो हमें एक मिट्टी की बनी हुई जैसे स्टिचिंग सिलाइयाँ जो होती हैं वो मिली हैं हमें, दैट्स जस्ट वुमेन स्पन यार्न एट होम। तो ये सजेस्ट करते जो वुमेन थी वो स्पन करती थी यार्न को, यार्न का होता धागा, जो धागा था उसको बनाती थी एट द होम। ओके, नीडल्स एंड बटन वी हैव ऑल्सो डिस्कवर्ड दैट्स जस्ट पीपल स्टिच्ड क्लॉथ। तो नीडल और बटन मिले हैं, तो जो सजेस्ट करते हैं कि जो वहाँ के लोग थे वो स्टिचिंग भी जानते थे, दे स्टिच द क्लॉथ्स ऑल्सो। देन अबाउट द ऑर्नामेंट्स, मैन एंड वुमेन बोथ वोर ऑर्नामेंट्स। मैन वोर एमुलेट्स, एमुलेट्स क्या होते हैं, जो तबीज होते हैं काले रंग के, आपने देखा होगा धागे वगैरह कई छोटे बच्चों के डालते हैं, जब कोई बड़े भी हैं गले में डालते हैं, बाजू पर डालते हैं, दैट इज द एमुलेट्स। फिंगर रिंग्स, दीज वर वोर बाय द मैन। वुमेन वोर नेकलेसेस, ब्रेसलेट्स, बेंगल्स, इयर रिंग एक्सेट्रा। रिच पीपल वोर गोल्ड एंड सिल्वर ज्वेलरी, एंड द पुअर पीपल वोर ज्वेलरी मेड अप ऑफ द बोन, शेल एंड कॉपर। ओके, नेक्स्ट टू दिस बेटा, आवर अम्यूजमेंट इज देयर। अम्यूजमेंट मीन्स किस तरह से उनका टाइम पास होता था, एक्स्ट्रा टाइम जो उनका फ्री टाइम है, हाउ दे यूटिलाइज इट। फर्स्ट ऑफ ऑल, वी फाउंड द डिस्कवरी ऑफ डाइस पीसेज, जो आजकल बोर्ड गेम्स खेलते हैं वहाँ पर डाइस यूज होता है, तो उसी तरह का डाइस हमें मिला है। वेरियस टेराकोटा टॉयज हमें मिले हैं, हैव बीन फाउंड एट लाइक टॉय कार्स मिले हमें, विसेस मिली हैं इन द शेप ऑफ द बर्ड्स, कैटल विद मूवेबल हेड। तो इस तरह की हमें जो इनके टॉय पीसेस मिले हैं, ठीक है, तो इस तरह के टॉयज जो थे दे वर यूज्ड बाय द हरप्पन पीपल फॉर द रिक्रिएशन, एंड दे आल्सो इन्वॉल्व इन द डांस, क्योंकि हमें देखो एक टेराकोटा की, मैंने बताया था आपको पहले भी, टेराकोटा सॉरी ब्रॉन्ज की, हमें ब्रॉन्ज की डांसिंग गर्ल के स्टैचू मिले हैं। तो ये सजेस्ट करता है दैट पीपल वर आल्सो फॉन्ड ऑफ द डांसिंग। ओके, तो डांसिंग भी उनका रिक्रिएशन का पार्ट था। तो दिस इज द अबाउट द सोशल लाइफ। एंड देन नेक्स्ट कम टू द रिलीजन। देखो, नॉलेज ऑफ द रिलीजियस बिलीव्स हैव बीन डेराइव्ड फ्रॉम द सील्स, फिगरिंग्स एंड ग्रेट बाथ। हमें देखो प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं है कि कैसा उनका रिलीजन कैसा था, हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है जो सील्स से, फिगरिंग्स जो वहां से स्टैचू मिले हैं ग्रेट बाथ से। नो टेम्पल हैव बीन फाउंड, दे बिलीव इन द इमेज वर्शिप, क्योंकि हमें वहां से कुछ सील्स के ऊपर कुछ एक इमेजेस मिली हैं। वेरियस फीमेल टेराकोटास फिगरिंग्स सुजेस्ट दैट दे वर्शिप मदर गोडेस। हमें काफी बेटा टेराकोटा की बनी हुई फिगर्स मिली हैं, एक लेडी की मिली है जो ये सजेस्ट करता है दैट दे वर्शिप द मदर गोडेस, शक्ति की पूजा करते थे वो लोग। द पशुपति सील, पशुपति एक थ्री फेस्ड एक डिटी है, द सिटेड इन ए योगिक पोस्चर, जो कि एक योगिक पोस्चर बैठे हुए हैं, एंड इट इज सराउंडेड बाय फोर एनिमल्स, उनके आसपास फोर एनिमल्स हैं, रिनो है, बफेलो है, एलिफेंट है, टाइगर है। तो ये रिसेंबल किसको करते हैं पशुपति, ही इज आइडेंटिफाइड एज द लॉर्ड शिवा।
एंड दे आल्सो वर्शिप पीपल ट्री की बट हमें इमेज मिली है सीरीज के ऊपर. एंड दे आल्सो बिलीव्ड इन द लाइफ आफ्टर डेथ, उनका लाइफ आफ्टर डेथ में भी बिलीव था क्योंकि बट जो उनके स्कल्पचर्स मिले हैं वी हैव फाउंड डेली वेयर थिंग्स, जो उनके डेली यूजेस के थिंग्स थी लाइक यूटेंसिल्स हैं उनके, सीज वगैरह हैं, ठीक है, ऑर्नामेंट्स है, ज्वेलरी है, तो ये सब उन जो एक स्केल्टन्स के पास से हमें मिले हैं. मीन्स जो जब ये किसी को दफनाते थे उसके साथ में जो भी डेली रिक्वायरमेंट्स के थिंग्स होते थे उसको साथ में प्लेस करते थे. उनको लगता था कि आफ्टर द लाइफ ऑफ द डेथ के बाद भी, इस मरने के बाद भी एक आदमी को इन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी इन द, ठीक है, तो इन दिस वे दे बिलीव इन द लाइफ आफ्टर डेथ. तो स्टूडेंट्स आई थिंक दिस इज enough for today. Study hard at your home. Have a nice day. Good bye all of you.